नमस्कार, मैं वैभव शर्मा प्रॉपर्टी मास्टर गुरुग्राम की तरफ से आज आपको लेकर आया हूं गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड सेक्टर 62 में, जहां पर आपको हम देने वाले हैं कंस्ट्रक्शन अपडेट ईमार के प्रोजेक्ट अर्बन ओएसिस की। किस स्टेज पर कंस्ट्रक्शन पहुंच चुकी है और किस स्टेज पर इसकी डेवलपमेंट हो रही है, उन सब की इन्फॉर्मेशन आपको हमारे लॉन्ग वीडियो में मिलेगी। तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाएं और इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड पूरा लॉन्ग वीडियो देखें। और अगर आपकी इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, आप कोई भी बात करना चाहते हैं, तो नीचे दिए गए नंबर पर आप हमें कॉल करें और हमारी टीम से बात करें। थैंक यू वेरी मच। हैव अ गुड डे।